आज मैं आपको लेके जाने वाली हूँ इंदौर से 30 किलोमीटर दूर एक वाटरफॉल जिसका नाम है मोहादी वाटरफॉल। तो चलिए चलते हैं। टिंचा वाटरफॉल से करीब 10 किलोमीटर की दूरी पर मोहादी वाटरफॉल है। यह वाटरफॉल बाकी फॉल्स से काफ़ी अलग और ब्यूटीफुल है। अगर आप अपनी फैमिली या फ्रेंड्स के साथ एक दिन का ट्रिप करना चाहते हैं तो यह जगह आपके लिए परफेक्ट है। यहाँ आप ट्रैकिंग के मज़े के साथ साथ बर्ड वॉचिंग का भी मज़ा ले सकते हैं। यहाँ की ग्रीनरी, जंगल और फॉल्स को देखकर आप बहुत पीसफुल महसूस करेंगे। नेचर लवर्स और फोटोग्राफर्स को तो यहाँ ज़रूर आना चाहिए, क्योंकि यहाँ बहुत टाइप की बर्ड्स और सीन्स को आप कैप्चर कर सकते हैं। वो कहते हैं ना, प्रकृति ईश्वर का बहुत कीमती और खूबसूरत तोहफा है, और मोहादी वाटरफॉल इस खूबसूरत तोहफे का बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। और हाँ, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। थैंक यू।